हेलो एवरीवन, माई सेल्फ डॉक्टर वैशाली राजपूत, होम्योपैथिक फिजिशियन। फर्स्टली आप सभी को रिपब्लिक डे की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज हम बात करेंगे एक और खांसी की होम्योपैथिक दवाई के बारे में, जिसमें सूखी खांसी रहती है। खांसी रात में ज़्यादा बढ़ती है और ऐसे पेशेंट्स में कोल्ड एयर को इंस्पायर करने से खांसी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ऐसे पेशेंट हमेशा अपने फेस को पूरा कवर करके रखेंगे, बाहर जाएंगे तभी भी मास्क वगैरह का यूज़ करेंगे, क्योंकि जैसे ही वो कोल्ड एयर को इंस्पायर करते हैं तभी उनकी खांसी ज़्यादा बढ़ने लग जाती है। ऐसे सिम्टम्स अगर हैं तो हम र्यूमेक्स क्रिस्पस के बारे में सोच सकते हैं। थैंक यू।